बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, शेरी कुकिंग आइडियाज़ में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके लिए खशखाश की कहवे की रेसिपी लेके आई हूँ। इस मौसम में नज़ला ज़ुकाम की शिकायत बहुत ज़्यादा होती है, तो आप ये खशखाश का कहवा ट्राई कीजिए। सो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलें रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। 2 कप मैं खशखाश का कहवा बना रही हूँ, तो उसके लिए 2 चम्मच हम इसमें खशखाश के ऐड कर देते हैं। इस खशखाश को हमने अच्छी तरह से साफ़ करना है। इसमें मिट्टी कचरा बहुत ज़्यादा होता है, तो हम 3 से 4 दफ़ा इसे अच्छे से धोएंगे। उसका प्रोसेस भी मैं आपको बताती हूँ। तो इसमें हम पानी ऐड कर देते हैं, इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। तो जो मिट्टी है, मतलब ऐसे पत्थर नहीं होते, मिट्टी के मोटे ज़रात होते हैं, तो वो टूट जाते हैं जब हम चम्मच हिलाते हैं। तो आपने इस तरह से करना है। मिट्टी जो होगी वो नीचे बैठ जाएगी, तो हम उसको फिर निकाल लेंगे। ये देखिए, ये कितनी मिट्टी निकली है इसमें से। हम इसको 2 से 3 दफ़ा अच्छे से धोएंगे, तब ये इसमें से कचरा साफ़ होगा। तो 2 से 3 दफ़ा आपने अच्छे से धोना है। खशखाश के कहवे को आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। खशखाश को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। इसका हलवा बनाएं, या अगर आप पंजीरी बना रहे हैं तो उसमें इसको ऐड कीजिए। यह हमारे दिमाग को तेज़ करती है। नज़ला ज़ुकाम खांसी है तो ज़्यादा ट्राई कीजिए इसको। कहवे को आप दिन में 1 से 2 दफ़ा ज़रूर लें, और अगर नहीं भी है तब भी आप दिन में 1 दफ़ा ज़रूर इसे इस्तेमाल करें। स्मोक है आजकल बहुत ज़्यादा, नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है, गले ख़राब हो रहे हैं, तो आप खशखाश का कहवा बनाएं। खशखाश को इस्तेमाल करें, इससे नींद भी बहुत अच्छी आती है। तो ये देखिए, दूसरी दफ़ा मैंने साफ़ किया है। ये कितनी मिट्टी इसमें से भी निकली है। तो 2 से 3 दफ़ा हमने ये प्रोसेस जो है वो रिपीट करना है। 2 कप हमने खशखाश का कहवा बनाना है, तो उसके लिए मैंने 3 से थोड़ा सा ऊपर कप पानी का ले लिया है, क्योंकि जब ये पकेगा तो 2 कप तकरीबन रह जाएगा। तो इसको भी हम बॉयल होने देते हैं। पानी बॉयल हो चुका है, अब हम इसमें खशखाश को ऐड कर देते हैं, जिसको हमने अच्छी तरह से धो लिया था। और इसको भी हमने लो से मीडियम फ्लेम पर पकाना है, ताकि खशखाश का जो टेस्ट है वो अच्छे से निकल जाए, अच्छे से कहवे में इसका आए। अगर हम तेज़ आंच पे बना देंगे तो खशखाश का टेस्ट जो है वो अच्छे से नहीं आएगा। तो आप इसे लो से मीडियम फ्लेम पर पकाएं। 2 मैंने इसमें इलायचियाँ ऐड कर दी हैं, जिसका टेस्ट कहवे में बहुत अच्छा आता है, तो आपने इसे भी मस्ट ऐड करना है। अभी हम इसको लो से मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, ताकि खशखाश का टेस्ट अच्छे से आ जाए। कहवे को हम अच्छी तरह से पका रहे हैं, आप देख सकते हैं कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है। अभी हम इसको मज़ीद इस तरह से हिला के पकाते रहेंगे। चीनी मैं आपको बताती हूँ कि हम किस जगह पे इस पे ऐड करेंगे। लो से मीडियम फ्लेम पर खशखाश को अच्छी तरह से पकाया है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। 2 से 3 टेबलस्पून मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो आप इसमें सौंफ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें नहीं ऐड किए, वो भी बहुत अच्छे हैं, वो नज़र के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो आप उसे भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको भी हम थोड़ा सा पकाते हैं, ताकि चीनी जो है वो पक जाए। बाकी आप अदरक का कहवा भी इस मौसम में ट्राई कीजिए, या खशखाश का हलवा भी ट्राई कीजिए। मैंने उसकी वीडियो भी बनाई हुई है, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे ज़रूर वॉच कीजिए। ये खशखाश का कहवा रेडी है, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, खशखाश का कहवा रेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, इस मौसम में इसे बनाएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि मेरे लेटेस्ट आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अपना ख्याल रखिए और दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।